आखिर कोई सांप अपने से कई गुना बड़े जानवर को कैसे निगल लेता है, वो भी बिना चबाए? चलो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप कभी सांप देखे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो देखो, जब सांप कोई बहुत बड़ी चीज निगलता है तो वह अपना मुंह बहुत ज्यादा खोल सकता है, क्योंकि उसके जबड़े की हड्डियां खोपड़ी से मजबूती से जुड़ी नहीं होती, बल्कि नरम खींचने वाली पट्टियों से जुड़ी होती है। ये लचीली होती है और आसानी से हिल सकती है। जब शिकार का सिर सांप के मुंह के अंदर चला जाता है तो सांप की अंदरूनी मांसपेशियां धीरे धीरे सिकुड़ती हैं और शिकार को पेट की तरफ धकेलती है, जिससे शिकार धीरे धीरे अंदर चला जाता है।